rain will be there, even strong wind will be there. So it is advised for the common people during the activity or during the strong wind or heavy rain, they should be indoor. Landslide situation may take place. Yeah, and landslide during the rainfall activity, landslide also can takes place. So for that also people need to take precaution. How the weather condition would be capital city? Capital city, there will be light to moderate rain, few spells of light to moderate rain in the city, and even over Cuttack, and the entire state will receive rainfall activity. Thank you. निश्चित भाव आम ये चित्र देखिपुलु सीधा सड़क काकीनाड़ू वर्षा आरंभ हो जाइए पवनर बेग 60 ରୁ 70 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा आरंभ हो गला बर्तमान संपूर्ण रही प्रशासन सेठारे संपूर्ण रूपे प्रस्तुत रही तेज अरुण पाखक फेरवा चाहिए भुवनेश्वर पाग किभली रही राजधानी में अरुण सकाळु वर्षा आरंभ हो जाइए झिपिझिपि वर्षार भिजुंट राजधानीवासी पवन दलकाई दलकाई देउछि आरी मध्य तेज संपूर्ण पाग किभली रही भुवनेश्वर रे देखो भीषण बात्यार परिणत होगा पर मंथा पाखापाखि 15 किलोमीटर बेगर अग्रसर होची तो बर्तमान स्थिति जदि कहीपर तार प्रभाव में भुवनेश्वर सेमती प्रभाव नथिले जहाँकि पाणीपाग विभाग आकलन करी जहाँकि आज संध्यारू काली पर्यंत भीषण वर्षा हे मझे मझे पवन हबार जहाँकि सूचना रही बर्तमान देखिए कहीपर मंथा प्रभाव में ट्विन सिटीर कहीपर वेदर कहीपर प्रभाव गोटे प्रकार बदली मिजाज बदली जदि क्लाउड कथा जी कहीपर संपूर्ण भाव में आप देखुं अब्दुल जहाँ चित्र देखा बर्तमान जहाँ सूचना रही कि मंथा मछलीपट्टनम ठारू 190 किलोमीटर दूर यह सहित काकीनाडा ठारू 270 किलोमीटर दूर और गोपालपुर ठारू 550 किलोमीटर दूर में केन्द्रीभूत रही आज संध्यारू राति भितर आंध्र प्रदेशर काकीनाडा आड़ को मुहाइब प्राय 3 ରୁ 4 घंटा लैंडफॉल प्रक्रिया आज राति सकाळ पर्यंत भीषण बात्या मंथार प्रभाव में आंध्र ओडिशा दक्षिण जिला मानक माने वर्षा हे पवन तूफान हे तो जहाँकि गतकाली आईएमडी पक्षर आकलन कराउथला कि ट्विन सिटी भुवनेश्वर एपटे देखिए कि या येलो वार्निंग जारी कर खोर्धा जिला को ए प्रभाव में वर्षा हे तो गुरुत्वपूर्ण कथा हो कि लेकिन सजग रहा सब प्रकार कहुई तो गुरुत्वपूर्ण कथा हो देखिए कि राज्य सरकार विभिन्न पदक्षेप नहीं जेहेतु आज संध्यारू वर्षा प्रभाव रहा मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर गजपति पवनर प्रकोप अधिक रंध्रु मालकानगिरी छत्तीसगढ़ दे ये मंथा लैंडफॉल पर कौटि ना कौटि देखिए द्रुत गति जमी आसो से दुर्बल से भाव में खासकर 8टी जिले में लगाण वर्षा और पवन आशंका कराई 31 पर्यटन कृषि अधिकारी छुट्टी बातिल कराई 140टी ओड्राफ एनडीआरएफ अग्निशम विभाग खासकर दक्षिण ओडिशा से मौजूद रखाई से मुतयन कराई 3000 लोक को बर्तमान सुधा स्थानांतरित कराई गुरुत्वपूर्ण कथा कि दक्षिण ओडिशा जो किसी रही पहाड़िया अंचल से भूस्खलन होबार आशंका कर सतर्क कराई तो आज जहाँ कि गोटे सूचना रही कि मुख्यमंत्री 10:30 समय रिव्यू ने तो बर्तमान जब देखिए भुवनेश्वर में राति वर्षा जहाँ लगी रही सकाल सकाल वर्षा रही बर्तमान स्थित देखिए कि बर्तमान वर्षा ना कि आकाश मेघाच्छन्न रही मझे मझे झिपझिप वर्षा रही खासकर भुवनेश्वर कथा जी कहीपर भुवनेश्वर पक्षर कौन प्रकार पागरे परिवर्तन होना व्यापक भाव पागरे परिवर्तन होना राजधानी भुवनेश्वर झिपिझिपि वर्षा लगी रही है सहित दलका दलकाए पवन देउछि राजधानी भुवनेश्वर बहुत धन्यवाद अरुण आमको भुवनेश्वर पाणीपाग देखाई।